हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं डॉक्टर एच.एस. आनंद, BHMS होम्योपैथ। आज मैं चर्चा करने जा रहा हूं खांसी कैसे ठीक किया जाए, कब कैसे ठीक किया जाए होम्योपैथ मेडिसिन द्वारा। इसके बारे में आज मैं बताने जा रहा हूं। प्रथम दवाई है ड्रोसोरा। ड्रोसोरा क्रॉनिक कफ, बहुत दिनों तक खांसी या हुपिंग खांसी के समान अपेक्षित खांसी खूब जल्दी आना, यहाँ तक कि रोगी के पास सांस लेने का भी अवसर नहीं मिलना, प्रायः किसी निर्दिष्ट समय के अंतर से जोर की खांसी शुरू हो जाना, आधी रात के बाद से खांसी बढ़ने लगना, खांसने के समय रोगी की छाती और पंजरे के दोनों तरफ हाथ से दबाए रखना, खांसते खांसते बलगम नहीं निकलने तो कै पखाना हो जाना, उकाई आना और कभी कभी पैखाना भी हो जाना। ड्रोसोरा में गले में सुरसुरी होकर भी आती है। ये ड्रोसोरा 30 या 200 नंबर सुबह शाम 5-5 बूंद 1 सप्ताह या 15 दिन तक ले। इतना भी पुराना आपको खांसी है तो जल्द से जल्द आराम मिल जाएगा। दूसरा दवाई है कालीबाइक्रोम। कालीबाइक्रोम 30 या 200 नंबर। इसका मुख्य लक्षण है ब्रोंकाइटिस, वायुनली भुज प्रदाह। खांसी का शब्द है घड़घड़, घड़घड़ जैसा अगर आवाज़ गला से आ रहा तो उसमें कालीबाइक्रोम काम करेगा। बलगम से श्वास नली भरी रहने पर भी सहज में बलगम नहीं निकलना, श्वास में खिंचाव किंतु भोजन करते ही खांसी बढ़ जाना। कालीबाइक्रोम साधारण खांसी में ज़्यादा लाभप्रद है। साधारण खांसी 2-3 दिन 4 दिन से है तो उसमें कालीबाइक्रोम 30 या 200 नंबर 1 सप्ताह लेने पर जल्द से जल्द खांसी का आराम हो जाता है। तीसरा दवाई है एंटिमटाट। एंटिमटाट का मुख्य लक्षण है बलगम से मानो छाती भरी रहती हो, जो सहज में निकलती नहीं, फेफड़े भी साफ नहीं होता, सोने पर श्वास बढ़ जाता है, हृदपिंड के नाड़ी कमज़ोर किंतु बहुत कमज़ोर, गड़गड़, जिनकी बीमारी सर्दी में बढ़ती हो, सर्दी खांसी के कारण बुखार हो, रोगी खांसी और गला घड़घड़ किंतु बलगम नहीं निकले, कै यानी मिचली हो, कष्ट हो इत्यादि लक्षण रहने पर एंटिमटाट का प्रयोग करें। कफ नहीं निकल रहा हो तो एंटिमटाट का प्रयोग करने से लगातार 15 दिन 1 हफ्ता में कफ छटने लगता है और खांसी से जल्द आराम मिल जाता है। शरीर में बहुत ठंडा के असर आ रहा हो तो आयोडियम 200 या 30 नंबर लगातार 15 दिन 1 महीना सेवन करने पर कितना भी पुराना खांसी हो जल्द से जल्द आराम मिलता है। तो दोस्तों, ये 4 मेडिसिन खांसी के लिए बहुत ही लाभप्रद, बहुत ही क्रांतिकारी, बहुत ही प्रभावशाली दवा है। प्रथम दवा है ड्रोसोरा 200 नंबर या 30 नंबर। दूसरी दवा है एंटिमटाट 30 या 200 नंबर। तीसरी दवा है कालीबाइक्रोम 30 या 200 नंबर। चौथी दवा है आयोडियम 200 या 30 नंबर। ये चारों मेडिसिन सुबह शाम 5-5 बूंद लगातार 1 सप्ताह 15 दिन लेने पर कितना भी पुराना खांसी हो जड़ से समाप्त हो जाती है। ओके, थैंक्स। यह वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल बटन दबाएं।